रेगिस्तान में इस आदमी को कुछ अजीब दिखा। वहाँ एक पत्थर के नीचे से बुलबुले निकल रहे थे। जिज्ञासा के कारण उसने माचिस जलाई। माचिस जलाते ही आग लग गई। वो घबराया। उसने पास की मिट्टी से आग बुझाने की कोशिश की, लेकिन थोड़ी मिट्टी से आग नहीं बुझी। फिर उसने एक बड़ी प्लास्टिक की बोतल को काटा, बोतल को आग के ऊपर रखकर चारों ओर मिट्टी डाल दी। उसने धीरे से बोतल खोली और फिर बैग का इस्तेमाल किया। बैग की रस्सी को बोतल पर बांधा। कुछ देर बाद बैग फूलने लगा, क्योंकि अंदर की हवा सामान्य नहीं थी, यह ज्वलनशील गैस थी, बहुत खतरनाक। फिर लाइटर से आग लग गई। एक जोरदार धमाका हुआ जो जानलेवा हो सकता था। कृपया इसे दोहराने की कोशिश न करें।